हल्की बारिश वाले दिन हरे भरे खेतों के बीच छोटा सा गांव चमक रहा था और पास में ही एक प्यारा सा तालाब था। एक प्यारा बतख का बच्चा तालाब के पास खेल रहा था। अचानक तेज बिजली चमकी और बतख का बच्चा तालाब के कमल के पत्तों पर उछलकर खेलते हुए डर गया। पास में ही पेड़ के पीछे खड़े होकर उसका दोस्त खरगोश छुपकर उसे देख रहा था। थोड़ी देर बाद वो भागते भागते कीचड़ में फिसल गया, जिसे देखकर उसका दोस्त खरगोश हैरान होकर खड़ा रह गया। फिर दोनों हंसते हुए बड़े बरगद के पेड़ के नीचे पहुंच गए। फिर दोनों तालाब में नहाने लगे। दोनों को बहुत मजा आ रहा था। दोनों ने खूब मस्ती की।